साथियों, सहरा से मुंबई तक आधुनिक अमृत भारत ट्रेन शुरू होने से हमारे श्रमिक परिवारों को बहुत सुविधा होगी। देखिए हम लोग का दुर्दशा, फैक्ट्री लगेगा गुजरात में और ट्रेन चलेगा बिहार से, ताकि आपका बच्चा मजदूर उसमें जानवर के तरह यहाँ बैठ के जाए मजदूरी करने। अब बिहार का आदमी का मत मारा गया है, उस ट्रेन के लिए ताली बजा रहा है कि हमको मोदी ट्रेन दिए है, इसीलिए ये दुर्दशा है।